हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑटोमोबाइल चैनल पे स्वागत है। तो आज एक मेरे पास आया है सुजुकी लेस का स्कूटी। तो उसका बहुत साउंड हो रहा है इंजन पे, तो ये आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा है। तो चलिए क्या हुआ देख लेता हूँ, इंजन का साउंड क्या प्रॉब्लम हो गया। तो ये था गाड़ी सुजुकी लेस का, उसका प्रॉब्लम हो गया इंजन साउंड। तो चलिए स्टार्ट करके दिखा लेता हूँ आप लोगों को। मैं अभी स्टार्ट करने जा रहा है, सुन सकते हो इंजन का साउंड बहुत ख़राब से आ रहा है, ये सुनिए। और ये कवर से ज़्यादा ये कवर से हो रहा है होगा। तो ये कवर खुल के ऑयल भी निकल रहा है। तो चलिए ये कवर खुल के देख लेता हूँ क्या हो गया। तो ये कवर खोलने के लिए अब तो चारों जो साइड का स्क्रू है और मैंने खोल दिया, तो अभी निकलने जा रहा है। तो सारे नट खोल दिया, ये देखिए। और वहाँ से पूरा ऑयल निकल रहा है, वो अभी पूरा भीग चुका है, ये देखिए ऑयल निकल रहा है। और उधर से भी देखिए ऑयल निकल रहा है बहुत सारा, उसका ऑयल सील भी ख़राब हो गया। तो अभी साउंड आ रहा है जो है ना, ये इसका वजह से आ रहा है। जो साउंड जो आ रहा है ना, वो उसका वजह से आ रहा है। ये खुल गया था, तो ये अच्छा से लगा के देख लेता हूँ एक बार साउंड कैसे आ रहा है। अगर ये लगा के हो गया तो ये इसका वजह से प्रॉब्लम हुआ था। तो अभी एक बार स्टार्ट करके देख लेता हूँ। और उसी का साथ पे और प्रॉब्लम एक है, ये देखिए ये पूरा टूट गया है, वहाँ पे रहता था, वहाँ पे रहता है। तो ये पूरा टूट चुका है। पहले में भी कुछ मॉडिफाई किया है, होल्डिंग कर दिया था, तो ये फिर से खुल गया। तो ये फिर से होल्डिंग करने पड़ेगा, ये देखिए। तो ये अभी होल्डिंग कर लेगा। और अभी फ़िलहाल एक बार स्टार्ट करके देख लेता हूँ साउंड कैसे हुआ। ये देखिए अभी पूरा सही है साउंड, कुछ दिक्कत नहीं है साउंड का। तो इसका प्रॉब्लम था उसी का, ये जो किक का जो पिनियन है ये भी टूट गया था, उसका वजह से होगा शायद। तो ये पहले होल्डिंग कर लेता हूँ और उसका बाद ये तो सही है। और उसका ऑयल जो है, उसका ऑयल सील जो है वो भी चेंज कर देगा। तो देखते रहिए वीडियो, मैं क्या क्या करने वाला हूँ, कैसे कैसे करने वाला हूँ। और ऑयल लीक जो है ना, वो बहुत सारा स्कूटी पे वही प्रॉब्लम है, ऑयल निकल जाता है थोड़ा दिन चलने का बाद या थोड़ा दिन का बाद। तो क्या क्या चेंज करने लगता है, ऑयल चेंज मतलब निकल जाता जो है ना, या लीक हो जाता है। तो बने रहिए वीडियो पे। तो अभी मैं फ़िलहाल आ चुका है होल्डिंग दुकान पे। ये देखिए भाई साहब लोगों काम कर रहा है, मैं आ गया। ये वाला जो टूटता है ना, ये वाला होल्डिंग करने वाला हूँ। तो चलिए ये होल्डिंग कर लेता है, अच्छा से बैठेगी। ये होल्डिंग करने वाला हूँ ताकि प्रॉब्लम ना हो जाए। तो ये देखिए पूरा गर्म है अभी भी, ये पूरा होल्डिंग हो चुका है। और साथ साथ ये भी टूट गया था, तो ये तो थोड़ा ज़्यादा ही हो गया। मैं होल्डिंग कर दिया, वो भी ये भी होल्डिंग कर दिया, ये भी होल्डिंग कर दिया भाई, उधर पे टूट गया था। तो अभी ये भी सही हो गया और ये भी सही हो गया। तो चलिए लगाने पे देखा देता है आप लोगों को
कैसे हुआ। तो ऑल्डिंग करके मैं आ गया दुकान पे और ये तो लगा देंगे, इसे लगा दूंगा। और अब भी हो गया, वहाँ का काम ख़त्म हो गया, ये ऑल्डिंग करके लगा देगा तो। और अभी हो गया ये जो ऑयल निकल रहा है ना, ये ऑयल निकालने के लिए ये निकालने पड़ेगा उसका नट 17 नंबर का, और उसी का भी खुलने लगेगा। तो मैं ढीला दे दिया, तो चलिए ये निकाल देता हूँ। और ये भी ढीला दे दिया मैंने, ये निकाल दिया है। और अभी ये निकाल के दिखाई देगा आप लोगों को कैसे ऑयल सील चेंज करने लगता है। और ये भी निकाल देना है। और बेल्ट भी थोड़ा बहुत ख़राब है लेकिन चलेगा, मालिक का पास थोड़ा पैसा कमती है, इसका वजह से मैं इतना तक जुगाड़ कर दिया। और वहाँ का जो ऑयल सील है ये तो सही है, सही लग रहा है, और ख़राब जो है उसी का है। तो ये चलिए खुल लेता है पहले। ये देखिए खुलने का साथ साथ सब गिर जा रहा है। ये भी पूरा फंस चुका है भाई साहब। ठीक है ना, ये वाला है लीक ऑयल सील, तो ये चेंज कर देगा, प्रॉब्लम सॉल्व। तो चलिए ये निकाल देता हूँ पहले। और ये ऑयल सील निकालने के लिए वहाँ पे एक बोल्ट, वहाँ पे एक बोल्ट, वहाँ पे एक बोल्ट है, ये निकाल दिया है मैंने। ये था स्क्रू बोल्ट जो है ना, ये था। तो ये निकाल के अभी ऑयल सील निकालने पड़ेगा। तो बने रहिए वीडियो पे। तो अभी मैं ऑयल सील निकाल दिया है। तो ये न्यू देख रहा है बाज़ार पे जाके, मेरे पास नहीं है, ख़त्म हो गया। और अभी जो पूरा मैला है, ये कवर बलिए, ये भी कवर बलिए, पूरा मैला है, तो ये सफाई कर लेता है। तब तक के लिए मैं ये ढूंढ लेता हूँ बाज़ार पे जाके। तो ये देख सकते हो पूरा वॉश कर लिया पेट्रोल से, ये भी। और ये था पुराना ऑयल सील, पूरा ख़राब हो गया ये। तो अभी ये न्यू वाला लेके आया, तो ये निकाल के देखा था ये कैसा है। तो ये था न्यू वाला, ये नंबर जो है ना, ये देखिए 2238-06, उसी का भी ऐसा ही था 2238-6। तो ये अभी थोड़ा सा गम जो है, गम से लगा देना है। तो चलिए क्या गम से लगाता है दिखाई देगा। और ये था गम से लगा देगा। और गम देख सकते हो, गम लगा दिया। गम लगाने के बाद ये जो है अच्छा से सीधा से बैठा देना है। देखिए पूरा लगा दिया सुंदर से। और अभी मैं ये लगाने वाला है, ये देखिए। तो चलिए ये लगा देता है। और ये देखिए ये पूरा अभी लगा दिया। और जो खुला था, जो चारों 8 नंबर बोल्ट है, ये लगा देगा। तो चलिए ये लगा के आप उनको दिखाई देगा। और ये देखिए फाइनली हो गया। अभी मैं जा रहा है रोलर टिप जो है वो लगाने का जा रहा है। तो अभी ये लगा दिया। और मैं अभी बेल्ट जो है बेल्ट लगाने का जा रहा है। बेल्ट इसी तरह लगा के उसका बाद जो पिनियन है ये वाला, ये डाल देना है। तो ये लगा दिया, टाइट भी कर दिया। अभी मैं जा रहा है क्लास फुली बोलते हैं उसको, ये लगाने जा रहा है। तो ये लगाने का पहले आप लोग और एक काम कर दीजिए। ये जो ब्रेक शू जैसे देख रहा है, क्लास शू जो है ना, क्लास शू थोड़ा सा ग्रीसिंग कर देगा सीरीज पे मार के। और जो बियरिंग है वो ग्रीसिंग कर देगा ताकि साउंड नहीं होगा। तो ग्रीस लगा दिया है मैंने।
तो चलिए ये लगा देते हैं। तो ये लगा दिया। तो अभी एक बार स्टार्ट कर लेते हैं ताकि साउंड जो है साउंड इम्प्रूव हुआ है या नहीं। तो चलिए। तो अभी ये सुन सकते हैं और देखिए पूरा कुछ प्रॉब्लम नहीं, साउंड पूरा ठीक हो गया। तो अभी ये देखिए पूरा सही है, कुछ दिक्कत नहीं। तो अभी ये कवर लगा देगा, उसके बाद को आप उनको दिखाई देगा फिर से। ये लगाने का बाद दिखाई देगा अब उनको कैसा हुआ है साउंड। तो अभी एक बार स्टार्ट करके देख लेता है कैसे हुआ फाइनल। ये देखिए स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट कर दिया। अभी कुछ इसका साउंड नहीं, अभी पूरा अच्छा खासा हो गया। अभी पूरा टिप टॉप हो गया। तो आज का ब्लॉग यही था। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर देना ताकि इसी तरह वीडियो लाते रहेगा। और मैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।